एक जरूरी ऐलान। दोस्तों, आप सबको पता है कि बीजेपी गवर्नमेंट की तरफ से एक नया बिल पेश किया गया है, जिससे अगर यह कानून बन गया तो हमारी तमाम वक्फ की जमीन, मस्जिदें, मदरसे और कब्रिस्तान सरकार के कंट्रोल में आ सकते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ऑपोजिशन के विरोध के बाद अब ये बिल जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी में भेजा गया है, जो आम मुसलमानों की राय लेगी। अगर हम सब मिलकर इसका ज्यादा विरोध करेंगे तो इंशाअल्लाह ये कानून नहीं बन पाएगा। तो क्या करना है? ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने एक QR कोड और लिंक जारी किया है। आपको बस इस QR कोड का स्क्रीनशॉट लेना है और गूगल लेंस में स्कैन करना है और एक लिंक नजर आएगी। फिर जैसे ही लिंक पर क्लिक करेंगे, ईमेल खुद ब खुद लिखी हुई आ जाएगी। आपको बस सेंड दबाना है और आपकी राय पहुंच जाएगी। याद रखें, राय देने का आखिरी दिन 13 सितंबर है, तो जितना जल्दी हो सके अपना फर्ज अदा करें और इस वीडियो को शेयर करें।